कबूतर के साथ मिलकर सारा गन्ने का जूस पी जाते हैं। फिर किसान कबूतर को मारता है। कबूतर डर के मारे एक पपीते का पेड़ लगाता है और बहुत सारा पानी डालता है। पेड़ बड़ा हो जाता है और फिर कबूतर पेड़ से पपीते तोड़कर ट्रैक्टर में भर के ले आता है। किसान और उसकी बीवी सारे पपीते खा जाते हैं, फिर भी पेट नहीं भरता। तो कबूतर दोनों को उठाकर एक आम के बगीचे में पटक देता है। किसान और बीवी मजे से आम खाते हैं और कबूतर रोने लगता है।